अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम करती हूँ अपने यूट्यूब चैनल पर जो है मिसेस खान लाडू के नाम से। जी, सबसे पहले तो आप सबको बहुत बहुत रमज़ान की, इबादत की, ईद की सबको बहुत बहुत मुबारक हो। और कुछ दिन मैं वीडियोस नहीं बना सकी कुछ इश्यूज़ की वजह से। वो इश्यूज़ क्या थे, असल में घर में बच्चे बीमार थे तो इस वजह से टाइम नहीं मिल सका वीडियोस अपलोड करने का। तो जैसे आप सबकी दुआओं से बच्चे माशाल्लाह ठीक हुए हैं, तो सबसे पहले उनकी सेहत में बहुत बेहतरी आई है। तो मैंने सोचा एक तो ये मैसेज आप सब तक पहुंचा दूं और आपके लिए एक वीडियो भी दे दूं। आज मैं आपके लिए एक वीडियो लेके आई हूँ। वो किस चीज़ की है, आजकल का जो मौसम है आप लोगों को पता है बच्चों को कोल्ड कफ बहुत ज़्यादा हो रहा है, ड्राई कफ भी हो रहा है, बहुत ज़्यादा तबीयत ख़राब रह रही है, बच्चों के फीवर वगैरह भी हो रहे हैं, बड़ों के साथ भी ऐसे हो रहा है। तो मैं आज आपके लिए लेके आई हूँ ड्राई कफ की मतलब खुश्क खांसी की रेमेडी लेके आई हूँ मैं आपके लिए। जी, वो रेमेडी क्या है वो मैं आपको बताती हूँ। तब तक जिसने मेरे चैनल को लाइक नहीं किया जल्दी से मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। जी, सबसे पहले आपने लेना है इतना सा अदरक लेना है आपने। अदरक के आपने बारीक-बारीक ऐसे स्लाइस कर लेनी है, ठीक है? बिल्कुल पतली सी, जैसे हम लोग आलू जब हम कटिंग करते हैं गोल आलू की पतली स्लाइस लेते हैं, उसी तरह आपने अदरक की एक स्लाइस ले लेनी है। साथ में आपने एक फुल चम्मच लेना है शहद का, हनी, शहद जो आपके घर में मौजूद होगा या बाहर से भी ले सकते हैं। थर्ड चीज़ क्या है, आपने लेना है 1 गिलास गर्म पानी का, नीम गर्म पानी का। और इसका तरीका इस्तेमाल क्या है वो मैं आपको बताती हूँ। आपने सबसे पहले क्या करना है, जो स्लाइस है आपने खाली मुंह मतलब आपने उसके साथ पानी या कुछ भी नहीं करना, आपने खाली स्लाइस को अपने मुंह में रख के उसका जो अंदर का जूस है, जो रस है, वो ताकि आपके अंदर गले तक जाए कोशिश करें। मतलब इस तरह थोड़ी देर उसको अपने मुंह में रखना है आपने। उसके 10 मिनट बाद आप उसको बाहर निकाल सकते हैं, लेकिन एक चीज़ का ख्याल रखिएगा कि वो उसका रस जो है वो आपके हलक में जाना लाजिम है। अच्छा, तो जैसे आप वो कर लेंगे ना, इसको इस्तेमाल कर लेंगे, आप उसको साइड पे रख दीजिए। उसके बाद आपने क्या करना है, 1 गिलास नीम गर्म पानी में 1 चम्मच फुल शहद का आपने पानी में हल करना है, नीम गर्म पानी में, और आपने वो पीना है। ये मैं बड़ों के लिए बता रही हूँ, बच्चों के लिए ये चीज़ें नहीं है, मतलब अदरक वगैरह। तो आप लोग ये लाजिम इस्तेमाल कीजिएगा, इंशाल्लाह आप लोगों के ड्राई खांसी है, जो खुश्क खांसी जिसको कहते हैं, वो इंशाल्लाह बहुत जल्द ख़त्म हो जाएगी। तो आप ये सब लाजिम ट्राई कीजिएगा। मौसम इस तरह का है कि चेंज हो रहा है, तो बच्चों के लिए परेशानी हो रही है, बड़ों के लिए भी परेशानी हो रही है। तो ज़ाहिर है जब बड़े ठीक रहेंगे तो वो बच्चों को सेफ रख सकेंगे। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है प्लीज़ मेरे चैनल को जाके लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना मत भूलें। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दें, दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़। अल्लाह